नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का जीके महात्मा जी में। दोस्तों आज हम भारत के शहरों के उपनाम से संबंधित टॉप 50 क्वेश्चन कवर करेंगे। दोस्तों इन क्वेश्चनों को आप अपना रियल टेस्ट समझकर सोल्व कीजिएगा ताकि आपको पता चल जाए कि आपको पढ़ा हुआ याद है या फिर भूल गए और आप कितने पानी में हैं। दोस्तों इन 50 क्वेश्चनों में से अगर आप 45 के भी सही जवाब देते हैं तो आप ए कैटेगरी में आते हैं, यानी कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही है। तो पहला क्वेश्चन, भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? आपको 3 सेकंड मिलते हैं। ऑप्शन ए अहमदाबाद, भारत का मैनचेस्टर अहमदाबाद को कहा जाता है। नेक्स्ट, भारत का पिट्सबर्ग किसे कहा जाता है? ऑप्शन डी जमशेदपुर, जमशेदपुर को भारत के पिट्सबर्ग के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन, मसालों का बगीचा। ऑप्शन ए केरल, केरल को भारत के मसालों के बगीचे के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन, गुलाबी नगरी। ऑप्शन बी जयपुर, बिल्कुल सही जवाब दिया होगा सभी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा टफ हो सकता है, क्वीन ऑफ डेक्कन के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन सी पुणे, पुणे को क्वीन ऑफ डेक्कन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट गोल्डन सिटी। ऑप्शन ए अमृतसर, गोल्डन सिटी के नाम से जाना जाता है, यानी कि स्वर्ण मंदिर से। नेक्स्ट, भारत का हॉलीवुड के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए मुंबई, मुंबई को भारत के हॉलीवुड के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, झीलों का नगर। ऑप्शन ए श्रीनगर, झीलों के नगर के नाम से श्रीनगर को जाना जाता है। और अगर क्वेश्चन पूछा जाए झीलों का शहर तो उदयपुर होगा, जो कि राजस्थान में है। झीलों का नगर होता है श्रीनगर और झीलों का शहर होगा राजस्थान का उदयपुर, कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन, काली नदी। ऑप्शन बी शारदा, शारदा नदी को काली नदी के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों आपके जितने भी सही जवाब बनते हो आप काउंट करते रहिए, लास्ट में आप कमेंट्स करके जरूर बताइएगा कि आपने कितने सही जवाब दिए। नेक्स्ट है ईश्वर का निवास स्थान। ऑप्शन ए प्रयाग, प्रयाग को ईश्वर के निवास स्थान के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, 5 नदियों की भूमि, बिल्कुल इजी क्वेश्चन। ऑप्शन सी पंजाब, पंजाब को 5 नदियों की भूमि के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, पवित्र नदी। ऑप्शन डी गंगा नदी, गंगा नदी को पवित्र नदी के नाम से जाना जाता है, बिल्कुल इजी क्वेश्चन था ना। नेक्स्ट, 7 टापुओं का नगर। ऑप्शन ए मुंबई को 7 टापुओं के नगर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, बिहार का शोक। ऑप्शन बी कोसी नदी, कोसी नदी को बिहार के शोक के नाम से भी जाना जाता है। ऑप्शन सी पानीपत, बुनकरों के शहर के नाम से पानीपत को जाना जाता है, जो कि हरियाणा में है। नेक्स्ट, अंतरिक्ष का शहर किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए बेंगलुरु। नेक्स्ट, डायमंड हार्बर। ऑप्शन डी कोलकाता, डायमंड हार्बर के नाम से कोलकाता को जाना जाता है। नेक्स्ट, इलेक्ट्रॉनिक्स नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए बेंगलुरु, बेंगलुरु को इलेक्ट्रॉनिक्स नगरी के नाम से भी जाना जाता है। भाइयों बहनों मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा टफ हो सकता है, त्योहारों के नगर के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन सी मदुरई, मदुरई को त्योहारों के नगर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, महलों का शहर। ऑप्शन बी कोलकाता। नेक्स्ट, पूर्व का वेनिस। ऑप्शन ए कोची, कोची को पूर्व के वेनिस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, भारत का प्रवेश द्वार। ऑप्शन बी मुंबई, मुंबई को भारत के प्रवेश द्वार के नाम से भी जाना जाता है। नमस्ते जी, एक आम आदमी का आम आदमी से सवाल है जी, रेलियों की नगरी के नाम से किसे जाना जाता है जी? इसका जवाब चाहिए जी। ऑप्शन सी नई दिल्ली। नेक्स्ट, पर्वतों की रानी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए मसूरी, मंसूरी को पर्वतों की रानी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, इस्पात नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन बी जमशेदपुर। नेक्स्ट, नवाबों का शहर।
ऑप्शन बी लखनऊ। नेक्स्ट, सूती वस्त्रों की राजधानी। ऑप्शन ए मुंबई। मुंबई को सूती वस्त्रों की राजधानी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा टफ हो सकता है। पहाड़ों की मलिका। ऑप्शन सी नेतरहाट। पहाड़ों की मलिका के नाम से नेतरहाट को जाना जाता है। और पीछे हमने पढ़ा था पहाड़ों की रानी वो मंसूरी था, और ये पहाड़ों की मलिका, दोनों अलग है, ध्यान रखना। नेक्स्ट, भारत का डेट्राइट। ऑप्शन ए पीथमपुरा। भारत के डेट्राइट के नाम से पीथमपुरा को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन, सोया प्रदेश के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन सी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश को सोया प्रदेश के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, मल्य का देश किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी कर्नाटक। कर्नाटक को मल्य का देश भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कंफ्यूज कर सकता है। भारत का पेरिस किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी जयपुर। जयपुर को भारत के पेरिस के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन, ब्लू माउंटेन किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए नीलगिरी की पहाड़ियां। नीलगिरी की पहाड़ियों को ब्लू माउंटेन के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों वीडियो को पूरा कंप्लीट देख लीजिएगा। अगर आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाता है तो एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन बनेंगे, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। नेक्स्ट, एशिया के अंडों की टोकरी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश को एशिया के अंडों की टोकरी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, मेघों के घर के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन बी मेघालय। मेघालय को मेघों के घर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा टफ हो सकता है। राजस्थान का हृदय किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी अजमेर। अटक गए बाबू। राजस्थान का हृदय कहा जाता है अजमेर को। नेक्स्ट, बगीचों का शहर किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी कपूरथला। कपूरथला को बगीचों के शहर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल इजी क्वेश्चन, धान की कटोरी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ को धान की कटोरी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, मंदिरों और घाटों का नगर। ऑप्शन ए वाराणसी। वाराणसी को मंदिरों और घाटों के नगर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है? ऑप्शन डी कानपुर। कानपुर को उत्तर भारत के मैनचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा टफ हो सकता है। पूर्व का स्कॉटलैंड किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी मेघालय। मेघालय को पूर्व का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है। नेक्स्ट, भारत का स्विट्जरलैंड किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए कश्मीर। कश्मीर को भारत के स्विट्जरलैंड के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, अरब सागर की रानी किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी कोची। कोची को अरब सागर की रानी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, कर्नाटक का रतन किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए मैसूर। मैसूर को कर्नाटक के रतन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, भारत का बोस्टन किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी अहमदाबाद। अहमदाबाद को भारत के बोस्टन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, बिल्कुल इजी क्वेश्चन, राजस्थान का शिमला किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी माउंट आबू। राजस्थान के माउंट आबू को राजस्थान के शिमला के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों अगर आप इस तरह के और भी क्विज सोल्व करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक दिया है, वहां से आप वो सभी वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट, लीची नगर किसे कहा जाता है? ऑप्शन बी देहरादून। देहरादून को लीची नगर के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा टफ हो सकता है। काशी की बहन के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन ए गाजीपुर। गाजीपुर को काशी की बहन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, सुरमा नगरी के नाम से किसे जाना जाता है? ऑप्शन डी बरेली। बरेली को सुरमा नगरी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट, पृथ्वी का स्वर्ग किसे कहा जाता है? ऑप्शन ए श्रीनगर को पृथ्वी का स्वर्ग भी कहा जाता है।
भाइयों बहनों मित्रों, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी के लिए चैलेंज होगा और मुझे पूरा भरोसा है कि आप इसका सही जवाब देंगे। भाइयों बहनों, खुशबू का शहर किसे कहा जाता है? इसका करारा जवाब चाहिए। तो दोस्तों दीजिए फटाफट इसका सही जवाब। और ये टेस्ट आपको कैसा लगा? इस तरह के आपको और भी टेस्ट चाहिए तो प्लीज कमेंट्स कीजिएगा और आपके कितने सही जवाब बने वो भी आप हमें जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।